पेलीची नागिन निघाली, मुन्नावर डोळा लागला. पेली घाट मालूम है? नहीं. वीर गर्दन घाट. गिरगर्दन घाट. अरे घाट बोलेगा तो ऐसा घाट, उसमें बड़ा बड़ा मतलब 3 हाथी जितना लश्कर का रोड रोलर लेके मैं ये ढलान की ओर जा रहा था और सड़क पूरी बर्फ से लदी हुई थी. रोड रोलर कभी इधर चले कभी उधर चले, कभी इधर चले कभी उधर चले, और दोनों तरफ से खाई. तू नीचे देखेगा ना तेरे को लगेगा तू यवन में बैठा है. क्या बात कर रहे हो? अरे बात म्हणजे क्या है, सड़क पे चलने वाले पैराशूट बांध के चलते मालूम है नहीं. क्यों? क्यों? अरे आज कोई नीचे गिरा ना वो 3 दिन बाद पहुंचता है.